नहीं, कोई पोजीशन नहीं, अंदर ही रहेगा सभी। जब तक मैं नहीं बोलूँगा बाहर नहीं निकलेगा कोई भी, ठीक है? ऐसे थोड़ा ऐसा टेढ़ा होके बैठा, ऐसे घूम के। आप पीछे वाला ठीक है, आप भी घूम जाओ इनकी तरफ थोड़ा। हाँ, पूरा इनकी साइड ये बस ठीक है, ओके। ओके, आ जाओ आराम से, सीट पर आ जाओ। सेकंड नंबर को बैक आना पड़ेगा थोड़ा। हाँ जी, थोड़ा सा बैक। हाँ जी, बस जी, रस्सी छोड़ा दी, अभी शांत पानी है। छोड़ दो जी, छोड़ दिया रस्सी। हाँ जी, क्या चीज़? अभी बाकी है, अभी मज़ा बाकी है, मज़ा बाकी है, अभी आगे जाना है। हाँ जी, आगे आएगा, रैपिड आएगा आगे। नहीं, यहाँ से भी जा सकते हैं आप लोग, जैकेट लगा के। मोड पे नहीं जा सकते, जंप करना लास्ट पॉइंट पे, अब मंडी पहुँच जाओगे। यहाँ पे मीडियम राइड खत्म होता है, यहाँ पे मीडियम राइड खत्म होगा आपका। चलो, यहाँ पे मीडियम राइड खत्म होगा, अभी लॉन्ग के लिए जा रहे हैं आगे। हाँ, यही करता, यहाँ ये पेड़ दिख रहा, बड़ा पेड़। अभी रस्सी पकड़ी अपना, रस्सी रस्सी रस्सी। हाँ जी, अकेले हो? 7-7, 8-8 बंदे अकेले। हाँ, शुरू में तो मुश्किल है नए नए में, उसके बाद तब एकदम से आसान लगता है। जोर को उतना ताकत नहीं लगता, स्टार्टिंग में बड़ी ताकत, पसीना निकलते माथे से, मतलब ही नहीं, पसीना निकलेगा।